अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मदनी ताहिर हाजिर है आपकी खिदमत में आज की नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज मैं आपके साथ जो गाड़ी शेयर करने जा रहा हूं वो मेरे व्यूवर्स की पसंदीदा गाड़ियों में से एक है, क्योंकि मेरी जो ऑडियंस है वो इस गाड़ी को भी काफ़ी हद तक पसंद करती है। तो मुझे भी ये गाड़ी काफ़ी पसंद आई, मैंने सोचा इसे अपने व्यूवर्स तक शेयर किया जाए। तो चलिए बात को हम अपनी स्टार्ट करते हैं। ये गाड़ी टोयोटा लैंड क्रूज़र RKR है। इस गाड़ी की लोकेशन जहाँ पर इस वक्त ये खड़ी हुई है वो बहरिया टाउन कराची सिटी की बताई गई है। मॉडल गाड़ी का 1989 यानी कि 1999 है। ये गाड़ी 1,10,000 किलोमीटर चली हुई है। फ्यूल टाइप के हवाले से अगर बात करें तो ये गाड़ी आपको डीजल फ्यूल टाइप में ख़रीदने को मिलेगी। रजिस्ट्रेशन के हवाले से अगर बात करें तो गाड़ी अभी तक अनरजिस्टर्ड है और गियर यानी कि ट्रांसमिशन के हवाले से गाड़ी आपको ऑटोमेटिक में ख़रीदने को मिलेगी। मज़ीद इस गाड़ी की डिटेल में हम जाते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये गाड़ी पसंद आ रही है तो वीडियो को सबसे पहले लाइक करें, फिर उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल के निशान को ऑल पर ज़रूर दबाएँ ताकि आप तक डेली की ऐसी नई वीडियोज़ पहुँचती रहें। तो दोस्तों ये गाड़ी 89 मॉडल है। इंजन के हवाले से अगर बात करें तो इस गाड़ी में एक 1KZ ऑटो इंजन कंप्लीट सेटअप के साथ इंस्टॉल्ड है। एक्सपेंसिव इस गाड़ी की रिम्स और टायर्स हैं। इंटीरियर इस गाड़ी का आप देखें तो लग्जरी फीलिंग वाला गाड़ी का इंटीरियर है। पैट्रियोट मैट ग्रीन कलर है गाड़ी का और हीट एंड वाटर प्रूफ रूफ है गाड़ी की। डायमंड मेटिंग फुली कस्टमाइज्ड गाड़ी का इंटीरियर बताया गया है। ये जीप रिस्टोर्ड है। इस गाड़ी को एक हफ़्ता पहले रिस्टोर किया गया है। हर चीज़ गाड़ी की बिल्कुल ओके है। ब्रांड न्यू इस गाड़ी में हर चीज़ लगी हुई है। परफेक्ट गाड़ी की कंडीशन है। अब हम आते हैं इस गाड़ी की फ्यूल एवरेज की तरफ। तो ये गाड़ी आपको तकरीबन 8 से 9 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से फ्यूल एवरेज प्रोवाइड करेगी। गाड़ी अभी तक अनरजिस्टर है, लेकिन इस गाड़ी को पाकिस्तान में कहीं से भी रजिस्टर करवाया जा सकता है। इस वक्त ये गाड़ी बहरिया टाउन कराची सिटी में खड़ी हुई है। तो अब हम आते हैं इसके मालिक का राब्ता नंबर और इस गाड़ी की कीमत की तरफ। आपने कमेंट सेक्शन में इस गाड़ी की कीमत के हवाले से अपना अंदाज़ा ज़रूर शेयर करना है, अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है कि इस गाड़ी की मुनासिब कीमत क्या होनी चाहिए। तो कीमत इस गाड़ी की 35 लाख रुपए बताई गई है। मालिक का राब्ता नंबर 03-111-802408 है। ये नंबर आपको मेरे फेसबुक पेज पर भी मिल जाएगा, जिसका लिंक मेरी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप विज़िट करके इसके मालिक से रब्ता कर सकते हैं। ये थी हमारी आज की गाड़ी। आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।